Good afternoon, students. Hope you are enjoying my videos. Now let's talk about future indefinite tense. Future indefinite tense ऐसे tenses होते हैं जिसमें अभी हमें काम के होने का पता चलता है, जिसमें अभी काम जो होने वाला है उसका पता लगता है. जो अभी काम हमने किया नहीं है और हम करेंगे उस काम का पता लगने वाले ऐसे sentences को हम क्या बोलते हैं? Yes. Future indefinite tense. Let's identify these types of sentences. When a verb ends with ga, ge, ghi in Hindi. ऐसे sentences में जब हिंदी में हमारी main verb के साथ ga, ge या ghi का use होता है, ऐसे sentences को हम future indefinite tense बोलते हैं. Let's take few examples. Like, Raja dance karega. Main school jaungi. Main nahi padhungi. Main party mein jaungi. Main khelne jaungi. Main khana khaungi. Wo kal aayega. Wo party mein jayega. मैं पार्टी में जाऊंगी, मैं मार्केट जाऊंगी. यू कैन सी इन दिस टाइप ऑफ सेंटेंसेस, इन टाइप ऑफ सेंटेंसेस में हिंदी में मेन वर्ब जो हमारी क्रिया है, जो हमने काम किया है, उसमें लास्ट में आपने देखा ही है गा या गे या घी का यूज हुआ है. लाइक दिस थिंग. लेट्स मूव टू द रूल्स. For affirmative sentences, we have already discussed affirmative sentences. Now let's see subject plus will plus verb's first form and then object. As we have studied before, first we use subject, then in this future indefinite affirmative tense we will use will. Will is a helping verb. In future tense, we always use will as a helping verb. Then we will use verb first form and object. Take few examples. Santa will come. Santa aayega. Santa will come. See, here Santa is a subject. Then will is a helping verb. Then come. Come is a verb first form. Santa aayega. Aane ki jo English hoti hai wo aapko pata hai, come. And come is a verb's first form. Now let's move. Bunty will eat food. Bunty khana khayega. Subject is Bunty. Then will. And then we use eat as a first form of verb, then object, that is food. Bunty khana khayega. Kya khayega? Khana. So food is an object. Third sentence. We all will sit together. Hum sab ek saath baithenge. Hum ke liye kya use karte hain? We. So we all will sit together. We all. Hum sab. Hum ke liye hum we use karte hain. Sab ke liye hum kya use karte hain? All. So here we all will sit. Baithne ke liye aapki verb ki first form kya hogi? Sit. Baithne ke liye hum yahan pe sit use karte hain. And sit is a verb's first form. Then together. Hum sab ek saath baithenge. कैसे बैठेंगे? एक साथ. तो ऑब्जेक्ट यहां पे क्या है? टुगेदर. वी ऑल विल सिट टुगेदर. टेक अ स्क्रीनशॉट एंड देन नोट डाउन इट लेटर. नाउ लेट्स सी नेगेटिव सेंटेंसेस. एज वी हैव ऑलरेडी डन इट बिफोर दैट वी जस्ट यूज अ वर्ड नॉट हियर. Let's see its rules. First, we'll write subject,
then we'll use a helping verb, that is will, then not, then verb's first form, and then object. Let's apply a rule in few of the sentences. See, first sentence, Santa will not come. Santa will not come. Santa nahi aayega. So, Santa is a subject here. Then will is a helping verb. Not, we use not in negative sentences. Then come is a verb's first form. They will not invite us. Wo hame nahi bulayenge. Wo hame invite nahi karenge. There is a subject here. Will as a helping verb. Not, invite, verb's first form. किसी को बुलाने की, invite करने की first form क्या होती है? Invite. Us, object, वो हमें नहीं बुलाएंगे. किसको नहीं बुलाएंगे? किसके बारे में बात हो रही है? हमें. तो इसलिए हमने यहाँ पे object क्या लिया है? Us. I will not forgive you. मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगी. या मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगा. I is a subject, then we'll use will, not, forgive. Maaf karna ya maaf na karna, uske liye English kya hoti hai? Forgive. And it is a verb's first form. You, kisko maaf nahi karne ki baat ho rahi hai yahan pe? Usko ya tumko. Main aapse baat kar rahi hu na. Like, in this sentence, I will not forgive you. Main tumhe maaf nahi karungi. या मैं आपको माफ नहीं करूंगी. तो यहां पे ऑब्जेक्ट क्या है? यू. नोट डाउन. नाउ लेट्स सी इंटरोगेटिव सेंटेंसेस. डब्ल्यूएच फैमिली, विल, सब्जेक्ट नॉट प्लस वर्ब्स फर्स्ट फॉर्म देन ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मार्क. एज वी कैन आइडेंटिफाई इंटरोगेटिव सेंटेंसेस विद अ क्वेश्चन मार्क, हियर as previous we have done that we use WH family, then in this case in future tense we'll use as helping verb will, then subject, then we will use not only in case if we need it, then verb's first form and object. Let's apply the rule in examples. No, first let's revise the same concept as we have done before. When we can get answers in yes or no form, then we will not use, yes, you got it. We will not use a word from WH family. Here, let's see. Kya tum khelloge? Is sentence mein humne kya ka pehle use kiya hai Hindi mein? And answer hum kis mein de sakte hain? Kya tum khelloge? हाँ या ना में हम आंसर दे सकते हैं ना, कि नहीं मैं नहीं खेलूंगा, या फिर हाँ मैं खेलूंगा या मैं खेलूंगी. तो इसलिए हमने यहाँ पे WH फैमिली का यूज नहीं किया है. देन वी विल डायरेक्टली कम टू विल. विल यूज विल एज अ हेल्पिंग वर्ब हियर. देन सब्जेक्ट दैट इज यू. देन प्ले एज अ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. लेट्स सी द नेक्स्ट एग्जांपल. तुम क्या खेलोगे? तुम क्या खेलोगे? इन दिस सेंटेंस वी कैन नॉट आंसर ओनली इन येस और नो फॉर्म. यहाँ पे हम सिर्फ येस और नो में आंसर नहीं दे सकते. हमें इसमें बताना ही होगा कि हम क्या खेलेंगे. एज आई आस्क यू, तुम क्या खेलोगे, तो आपको बताना ही होगा ना कि मैं क्या खेलूंगी, कौन सा गेम खेलूंगा या कौन सा गेम खेलूंगी. सो वॉट विल यू प्ले. इसलिए हमने यहाँ पे WH फैमिली का यूज किया है. What and will, subject that is you, and verbs first form that is play. Hum kya? Tum kya kheloge? What will you play? Let's take few more examples. Will you scold me? Kya aap mujhe daantoge? In this, we can answer is in yes or no form na, that no, I will not scold you, yeah, or yes, I will scold you. जैसे हमने कोई गलती की है, हमने कुछ गलत कर दिया, या वर्क गलत किया है, या हमने
पढ़ाई करने की जगह हमने खेलने चले गए, तो जैसे मम्मा बोलती है घर पे कि मैं तुम्हें डांटूंगी, तो छोटे छोटे किड्स होते हैं वो फेसेस पर ही फेसेस बना के बोलते हैं ना मुझे डांटोगे लाइक दिस, सो वी कैन आस्क दिस क्वेश्चन इन दिस वे, विल यू स्कोल्ड मी, सो मम्मा विल आंसर इन यस और नो फॉर्म, सो हियर आंसर यस और नो फॉर्म में आएगा, तो इसलिए हमने यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली का यूज नहीं किया है. एंड वी विल डायरेक्टली कम टू विल, यूज विल हियर एज अ हेल्पिंग वर्ब. देन कम टू सब्जेक्ट, दैट इज यू स्कोल्ड मी, डांटना, क्या आप मुझे डांटोगी, डांटने की इंग्लिश होती है स्कोल्ड, और स्कोल्ड हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, तो यहाँ पे हमने क्या यूज किया है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में स्कोल्ड. एंड मी, किसको डांटने की बात हो रही है यहाँ पे, मुझे, तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है मुझे यानी कि मी. व्हाई विल यू नॉट गो टू स्कूल, व्हाई विल यू नॉट गो टू स्कूल, तुम स्कूल क्यों नहीं जाओगी, ये तुम स्कूल क्यों नहीं जाओगे. सो हमने अब ये पूछा कि तुम स्कूल क्यों नहीं जाओगे, उसका हमें वैलिड रीजन देना होगा ना, हमें यस और नो में तो आंसर नहीं दे सकते इसमें, इसलिए हमने यहाँ डब्ल्यू एच फैमिली का यूज किया है व्हाई, क्यों के लिए हम यहाँ क्यों क्या यूज कर सकते हैं व्हाई, व्हाई विल यू नॉट गो टू स्कूल. देन विल, सब्जेक्ट हमारे यहाँ पे यू आएगा. देन नॉट, क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस हो सकता है ना, मतलब हमने नेगेटिव नहीं है, इंटरोगेटिव सेंटेंसेस ऑफ कोर्स, बट हमने ये पूछा है कि तुम स्कूल क्यों नहीं जाओगे, तो यहाँ पे हम नॉट का यूज करेंगे. गो टू स्कूल, कहाँ नहीं जाने की बात हो रही है, स्कूल वो हमारा ऑब्जेक्ट है, और क्या करने की बात हो रही है, जाने की, तो हमारी यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है, गो. लेट्स चेक अनदर एग्जांपल, व्हाट विल पीपल थिंक ऑफ मी, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे. हम अक्सर ऐसा बोलते हैं कि अगर मैं ये करूंगी या मैं ये करूंगा तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, तो इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलते हैं, हमारा टेंस यूज करके, फ्यूचर टेंस एंड इंटरोगेटिव सेंटेंस में कैसे हम उसको बोलेंगे, इसके रूल्स अप्लाई करके देखते हैं. व्हाट विल पीपल थिंक ऑफ मी, मेरे बारे में लोग क्या सोचेंगे, क्या. अब आंसर इसमें यस और नो में तो आएगा नहीं ना, तो इसलिए हमने यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली का यूज किया है, क्योंकि क्वेश्चन ये था लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, तो क्या हमारे यहाँ पे व्हाट का यूज हो गया. देन विल पीपल, कौन किसके सोचने की बात हो रही है, पीपल, तो यहाँ पे सब्जेक्ट हमारा पीपल है, लोग. देन वर्ब क्या है, एक्शन क्या है, सोचने का, तो यहाँ पे थिंक हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है. एंड देन थिंक ऑफ मी, मी किसके लिए बात हो रही है, मेरे लिए, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, तो इसलिए यहाँ पे मी एज ऑब्जेक्ट यूज होगा, करेक्ट. लेट्स सी लास्ट एग्जांपल ऑफ टुडे, अंटिल व्हेन विल यू स्टे इन द पार्टी, तुम कब तक पार्टी में रहोगे या तुम कब तक पार्टी में रहोगी, तो यहाँ पे क्वेश्चन का यूज हुआ है कब तक, तो कब के लिए क्या यूज करते हैं हम, व्हेन, कब के लिए क्या आता है व्हेन, तक के लिए क्या आता है अंटिल, तो ये डब्ल्यू एच फैमिली से हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, अंटिल व्हेन, ये डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट हो गया. ओके, अंटिल व्हेन विल यू, दैट इज सब्जेक्ट, स्टे That is verb's first form, रहने की, रुकने की बात हो रही है, तो रुकने के लिए क्या आएगा, stay, and stay हमारा verb की first form है. कहाँ रुकने की बात हो रही है, party में, तो party हमारा object है, stay हमारा verb की first form है. Until when will you stay in the party? Well, I hope you must have noticed one thing in the whole concept of in future indefinite tense, that I did not consider subject as singular, plural, as a first form of a person, second person, or a third person. Why so? Because in future indefinite tense, we will always use will as a helping verb.
फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस में हम विल को ही एज अ हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, तो इसलिए हमें सब्जेक्ट को फर्स्ट पर्सन सिंगुलर पर्सन या सिंगुलर प्लूरल फर्स्ट सेकेंड और थर्ड पर्सन देखने की नीड ही नहीं है. वेल वी आर डन फॉर टुडे. गुड लक.